Hello everyone, today we are going to continue the topic inductance of the transmission line. In today's lecture, we are going to cover the inductance of the single phase two wire line, inductance of the three phase overhead line, in which we are going to cover symmetrical spacing and unsymmetrical spacing. Hope you all have already watched the previous videos in which I have covered the flux linkage due to internal flux and external flux. That topics are very important to understand today's topic. First, we are going to cover inductance of the single phase two wire line. Now here we can see two conductors, A, conductor B. So conductor A and conductor B are carrying a current IA and IB. And these two conductor A and B are spaced by the distance of D meters. Now in two wire line, we know that the two parallel conductors, clearly we can understand from this figure that suppose this is one of the conductor two wire parallel conductors. So one conductor A is carrying a current of IA. Similarly, the return path, there will be a return path, and the return path in two wire single phase line is carrying a current IB, which is in opposite direction. So we will take it as a negative sign, in opposite direction. So by this, we can understand that the total current will be equals to IA plus IB equals to zero. Now, as we have already discussed about the flux linkage, very important topic, I already said you. Now, flux linkage with the conductor A due to its own current. The flux linkage due to the conductor A due to its own current will be mu naught into IA by 2 pi into 1 by 4 plus integral r to infinity dx by x. Similarly, now there will be a flux linkage in conductor A due to the current flowing in the conductor B. So the flux linkage with conductor A due to current IB will be given by mu naught IB by 2 pi into integral d to infinity dx by x. We have already covered this topic, how to calculate the flux linkage in the flux linkage due to the parallel current carrying conductor in the previous lectures. So you can refer that if you have not watched yet that video. Similarly, now the total flux linkage with the conductor A. So the total flux linkage with the conductor A will be equal to this plus this. So the flux linkage with the conductor A due to its own current plus the flux linkage with the conductor A due to the current IB. As we have seen that, so the equation will become phi A equals to total, this is the total flux link with the conductor A, which will be equal to mu naught into IA by 2 pi into 1 by 4 plus integral r to infinity dx by x plus mu naught IB 2 pi integral of r d to infinity dx by x. Now further, if we solve this, then we will obtain this, that is mu naught by 2 pi 1 by 4 plus integral r to dx by x. 1 by x integral will be log, so 1 by x integral will be 1 by x integral r to infinity will be equals to l of n, that is nothing but log of x. Here the limit will be from r to infinity. So further we can write it as l of n infinity minus
L of n into R, bracket close. So in this way we have written this, we have find this one. Similarly, when we calculate this integral, we will obtain this. Now this equals to mu naught by 2 pi into Ia by 4 minus Ib ln r minus Ib log of d. Now I'm going to solve the inside bracket terms, that is these terms, so that we can know how we have obtained this. Let's see. Now from here we can, if we multiply the Ia with the inside terms, then we will get Ia divided by 4 plus Ia into log of infinity minus Ia into log of R plus Ib into log of infinity minus Ib into ln of d, log of d. Further, if we solve these terms, if we solve further these terms, then we will get Ia upon 4 plus, as see here, log of n is common, and here also log of n is common, so ln of infinity, if you take common, then it will become Ia plus Ib minus L of n R into Ia minus Ib into L of n d. So this term Ia plus Ib, as we have already seen in the previous slide, that this term is equals to 0. So this whole term will be equals to 0. Hence we will get this term Ia by 4, that is this Ia by 4 minus Ia into log of R minus Ib into log of D, that is Ib into log of D. Hope you have understood. Now further, if you solve this, then we will get mu naught by 2 pi into Ia by 4 plus Ia log of D minus Ia log of R. Here we can see that in place of Ib, we get here plus Ia. How we'll get? Because we know that Ia plus Ib is equals to 0. That implies Ib will be equals to minus of Ia. So we have substitute this value over here, and hence we have got this equation. Further, if we solve this equation, we will get mu naught by 2 pi Ia by 4 plus Ia, as we have taken Ia as common here, log of D minus log of R will be written as this, log of D by R. Similarly, further we have taken Ia common, then we will obtain mu naught Ia by 2 pi into 1 by 4 plus log of D by R. तो हमें पता है कि इंडक्टेंस ऑफ द कंडक्टर कैसे लिखते हैं मैथमेटिकली. सो इंडक्टेंस ऑफ द कंडक्टर कैन बी रिटन एज ज़ाई ए बाई आई ए. तो प्रीवियस स्लाइड में हमने ऑलरेडी
टोटल फ्लक्स लिंकेज ऑफ द कंडक्टर ए हमने निकाल लिया, तो हम क्या करेंगे, वी विल पुट दिस वैल्यू ऑफ जाई ए ओवर हेयर, सो वी विल ऑब्टेन म्यू नॉट बाई 2 पाई 1/4 प्लस लॉग ऑफ डी बाई आर हेनरी पर मीटर। फर्दर अगर हम लोग इसको सॉल्व करें देन वी विल गेट 2 × 10⁻⁷ लॉग ऑफ ई टू द पावर 1/4 प्लस लॉग ऑफ डी बाई आर, क्योंकि हमें पता है म्यू नॉट इज इक्वल्स टू कितना होता है 4 पाई × 10⁻⁷। तो हमने ये वाला वैल्यू यहाँ पे पुट किया, सो वी हैव ऑब्टेन दिस। और हेयर वी कैन सी दैट हेयर वी हैव टेकन लॉग ऑफ ए, जस्ट वी व्हाट वी हैव डन इज दैट लॉग ऑफ ई इज वी व्हाट 1, लॉग ऑफ ई क्या होता है एक्सपोनेंशियल इज इक्वल्स टू 1 होता है। तो हमने क्या किया, लॉग ऑफ एक्सपोनेंशियल किया तो लॉग ऑफ एक्सपोनेंशियल इंटू 1/4 हुआ, तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, लॉग ऑफ ई 1/4 जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस लॉग ऑफ डी बाई आर। तो फर्दर अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमें क्या मिलेगा, ये वी विल गेट 2 × 10⁻⁷ लॉग ऑफ डी बाई आर ई टू द पावर माइनस 1/4। हेयर वी कैन सी दैट यहाँ पे क्या है, लॉग ऑफ ए प्लस बी, तो लॉग ऑफ ए प्लस बी क्या होता है एल ऑफ एन, इसको हम लोग लिख सकते हैं ई टू द पावर 1/4 इंटू डी अपॉन आर। इसको फर्दर अगर हम लोग लिखें तो इसको कैसे लिख सकते हैं, लॉग ऑफ दिस डी अपॉन आर इंटू ई टू द पावर माइनस 1/4। तो इस वैल्यू को हम लोग ने क्या लिखा है, फर्दर वी हैव रिटन इट एज 2 × 10⁻⁷ लॉग ऑफ डी बाई दिस वन इज नथिंग बट आर ऑफ डैश, आर ऑफ डैश इज नथिंग बट दिस वैल्यू। सो हियर आर ऑफ डैश क्या है, आर ऑफ डैश इज अ फिक्टिशियस कंडक्टर एज्यूम टू हैव नो इंटरनल फ्लक्स बट विथ सेम इंडक्टेंस एज एक्चुअल कंडक्टर ऑफ रेडियस आर। द क्वान्टिटी ई टू द पावर माइनस 1/4 इज गिवन बाई 0.7788 से दिया जाता है, सो दैट आर डैश इक्वल्स टू दिस इज इक्वल्स टू 0.778 ऑफ आर। तो ये क्या कहना चाहता है, सॉरी, इन दिस इक्वेशन, इस इक्वेशन हम लोग देख सकते हैं कि दिस टर्म इज एबसेंट, सो द इंटरनल फ्लक्स टर्म इज एबसेंट, बट इट इज गिविंग दिस आर ऑफ डैश इज गिविंग द सेम इंडक्टेंस एज गिवन बाय दिस इक्वेशन। एंड और एक चीज़ यहाँ पे हमेशा याद रखना है, दिस इज एप्लीकेबल ओनली फॉर सॉलिड राउंड कंडक्टर। एंड इन टर्म्स ऑफ आर ऑफ डैश इक्वल्स टू दिस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ज्योमेट्रिकल मीन रेडियस भी बोलते हैं ऑफ कंडक्टर। अगर हम लोग लूप इंडक्टेंस का निकालें, मतलब दोनों कंडक्टर का अगर इंडक्टेंस निकालें, टू कंडक्टर का, तो हम लोग को क्या मिलेगा, दैट विल बी इक्वल्स टू 2 × L(a) इज इक्वल्स टू 2 × 2 वी हैव ऑलरेडी ऑब्टेन ओवर हियर, वी विल पुट इट हियर 2 × 2 × 10⁻⁷ लॉग ऑफ डी बाई आर डैश हेनरी पर मीटर, बिकॉज सेम अमाउंट ऑफ करेंट इज फ्लोइंग इन द टू कंडक्टर्स दैट इज आई ए एंड आई बी, सो द इंडक्टेंस प्रोड्यूस बाई द टू कंडक्टर विल बी सेम, दैट विल बी, सो टोटल इंडक्टेंस विल बी एल ए प्लस एल ए विल बी इक्वल्स टू 2 of L(a). सो नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द इंडक्टेंस ऑफ 3-phase overhead line। थ्री फेज ओवर हेड लाइन,
तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं दिस आर नथिंग बट थ्री फेसेस, कंडक्टर ए बी एंड कंडक्टर सी, एंड कंडक्टर ए इज़ कैरिंग अ करेंट आई ए, कंडक्टर बी इज़ कैरिंग अ करेंट आई बी, एंड कंडक्टर सी क्या कैरी कर रहा है, करेंट आई सी। अब दो कंडक्टर, जैसे कंडक्टर ए और बी के बीच का दूरी कितना है, डी थ्री है, इसी तरीके से कंडक्टर बी और सी के बीच का दूरी कितना है, डी वन, इसी तरीके से ए और सी के बीच का दूरी कितना है, डी ऑफ डी टू। सो लेट्स फाइंड द फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर ए। नाउ हमें ऑलरेडी वी हैव डिस्कस लॉट ऑफ टाइम कि कंडक्टर ए से फ्लक्स लिंकेज अगर हम लोग कैलकुलेट करना है तो फ्लक्स लिंकेज कैसे निकालेंगे। द फ्लक्स लिंकेज विल बी ड्यू टू इट्स ओन करेंट दैट इज आई ऑफ ए, एंड द फ्लक्स लिंकेज विल बी ड्यू टू द म्यूचुअल इंडक्टेंस ऑफ दैट इज ड्यू टू द करेंट फ्लोइंग इन द कंडक्टर बी दैट इज आई बी, एंड सिमिलरली द फ्लक्स लिंकेज विल बी ड्यू टू द करेंट फ्लोइंग इन द कंडक्टर आई कंडक्टर सी दैट इज आई सी। और एक चीज़ है, वी हैव एज्यूम्ड यहाँ पे हम लोग ने क्या किया है, लोड्स आर बैलेंस्ड, सो तो क्या होगा, कंडक्टर ए ए करेंट इन द कंडक्टर ए प्लस करेंट इन द कंडक्टर बी प्लस करेंट इन द कंडक्टर सी विल बी इक्वल्स टू जीरो। दैट मीन्स इक्वल अमाउंट ऑफ करेंट विल बी फ्लो इन इन ऑल ऑफ द कंडक्टर। वेरी इंपॉर्टेंट अजम्पशन। तो हम लोग अब फाइंड आउट करते हैं, लेट्स द फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर ए ड्यू टू इट्स ओन करेंट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, सो वी हैव ऑब्टेन दिस, दिस इज इक्वल्स टू म्यू नॉट आई ए बाई 2 पाई इंटू 1/4 प्लस आर आर टू इन्फिनिटी डी ऑफ एक्स बाई एक्स। सिमिलरली अब फ्लक्स लिंकेज विद कंडक्टर ए ड्यू टू कंडक्टर ड्यू टू करेंट आई बी विल बी गिवन बाई, कैसे देंगे, कैसे लिखेंगे हम लोग इसको, म्यू नॉट आई बी बाई 2 पाई, अब यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या है, डी थ्री, डी थ्री टू इन्फिनिटी डी एक्स बाई एक्स। सिमिलरली द फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर आई ए ड्यू टू करेंट आई सी विल बी इक्वल्स टू म्यू नॉट आई सी बाई 2 पाई इंटीग्रल डी टू टू इन्फिनिटी डी एक्स बाई एक्स। सो टोटल फ्लक्स लिंकेज, सो टोटल फ्लक्स लिंकेज, टोटल फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर ए क्या होगा, ड्यू टू इट्स ओन करेंट दैट इज दिस प्लस ड्यू टू द करेंट आई बी दैट इज दिस प्लस ड्यू टू द करेंट आई सी दिस। सो वी हैव एड अप ऑल द टर्म ओवर हियर। सो एज वी नो दैट ए प्लस बी प्लस, बिकॉज बैलेंस लोड कंडीशन है, तो यहाँ पे क्या है, ए प्लस बी प्लस सी इज इक्वल्स टू जीरो। तो अगर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, इफ वी सॉल्व दिस, हम लोग इसको अगर हम लोग फर्दर अगर सॉल्व करें तो हमें क्या मिलेगा, एक टर्म मिलेगा जो कि कुछ इस तरह से होगा, लॉ एल ऑफ इन्फिनिटी इंटू आई ए प्लस आई बी प्लस आई सी इक्वल्स टू जीरो आएगा, जो कि क्या होगा, इसको फर्दर अगर हम लोग लिखेंगे, बिकॉज दिस टर्म्स विल बी इक्वल्स टू जीरो, सो दिस होल टर्म विल बी इक्वल्स टू जीरो। इफ वी सॉल्व दिस वी कैन वी विल फाइंड दिस टर्म, एंड दिस टर्म विल बी इक्वल्स टू जीरो बिकॉज आई ए प्लस आई बी प्लस आई सी इज इक्वल्स टू जीरो, सो दिस टर्म इज जीरो, देन दिस होल टर्म विल बी इक्वल्स टू जीरो। यू कैन इजिली सॉल्व इट एंड वी कैन फाइंड दिस दिस रिजल्ट दैट इज म्यू नॉट फ्लक्स लिंकेज टू द टोटल फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर ए इज इक्वल्स टू म्यू नॉट बाई 2 पाई इंटू होल कॉमन वी हैव टेकन इज कॉमन देन इंटू 1/4 माइनस लॉग ऑफ आर इंटू आई ए माइनस आई बी लॉग ऑफ डी थ्री माइनस आई सी लॉग ऑफ डी टू। नाउ अब आगे हम लोग पढ़ेंगे कि सिमेट्रिकल स्पेसिंग क्या होता है और अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग, इसका मतलब क्या है। अगर हम लोग का कंडक्टर ए और बी
और सी और डी सबके बीच का दूरी अगर सेम हो, मतलब डी वन इक्वल्स टू डी टू इक्वल्स टू डी थ्री इक्वल्स टू अगर डी हो, देन दिस इज नोन एज व्हाट? सिमेट्रिकल स्पेसिंग. दिस इज नोन एज व्हाट? सिमेट्रिकल स्पेसिंग. अगर हम लोग का अगर डी वन इज नॉट इक्वल्स टू डी टू इज नॉट इक्वल्स टू डी थ्री, देन दिस विल बी नोन एज अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग. सो लेट्स लर्न अबाउट सिमेट्रिकल स्पेसिंग. सो हेयर डी वन इक्वल्स टू डी टू इक्वल्स टू डी थ्री इक्वल्स टू डी ए. सच कंडीशन द फ्लक्स लिंकेज विद द कंडक्टर ए विल बिकम क्या होगा? इट विल बिकम फाई ए इक्वल्स टू म्यू नॉट बाई टू पाई वन इंटू वन बाई फोर माइनस लॉग ऑफ आर इंटू होल इंटू आई ए माइनस आई बी प्लस आई सी इंटू लॉग ऑफ डी. प्रीवियस स्लाइड में हम लोग ऑलरेडी वी हैव ऑब्टेन व्हाट? यहाँ आई डी थ्री है, यहाँ पे क्या है? डी टू है. सो हम लोग इसके जगह में क्या लिख सकते हैं? डी. इसके जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? डी लिखेंगे. और इसके जगह में भी हम लोग क्या लिखेंगे? डी लिखेंगे. तो अगर हम लोग फर्दर अगर इसको सॉल्व करें तो हम लोग को क्या मिलेगा? आई बी होल कॉमन माइनस आई बी प्लस आई सी इंटू इंटू व्हाट विल गेट? डी. बिकॉज हेयर डी थ्री इज इक्वल्स टू डी टू इन सिमेट्रिकल स्पेसिंग. तो वही चीज़ हमने यहाँ पे किया हुआ है. तो यहाँ पे लॉग ऑफ डी. फर्दर अगर हम लोग यहाँ पे आई बी प्लस आई सी के जगह में क्या लिख सकते हैं? आई बी प्लस आई सी. बिकॉज हम लोग को पता है कि आई ए प्लस आई बी प्लस आई सी इज इक्वल्स टू क्या होता है? ज़ीरो. इक्वल्स टू होता है हमारा ज़ीरो. सो फर्दर वी कैन राइट इट एज सो आई बी प्लस आई सी इज इक्वल्स टू माइनस ऑफ आई ऑफ ए. तो ये वाला वैल्यू हमने यहाँ पे पुट किया. सो वी हैव ऑब्टेन दिस. सो फर्दर अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमें क्या मिलेगा? जाई ऑफ ए इज इक्वल्स टू म्यू नॉट आई ए बाई टू पाई वन बाई फोर प्लस लॉग ऑफ डी बाई आर. बिकॉज हेयर लॉग ऑफ डी माइनस लॉग ऑफ आर इज नथिंग बट लॉग ऑफ डी बाई आर. सो इंडक्टेंस ऑफ अ कंडक्टर ए विल बी गिवन बाई इंडक्टेंस ऑफ हमें पता है मैथमेटिकली इट इज एक्सप्रेस्ड एज जाई ए बाई आई ए. तो जाई ए बाई आई ए, जाई ए ऑलरेडी वी हैव ऑब्टेन. वी विल पुट दिस वैल्यू ओवर हियर, देन वी विल गेट म्यू नॉट बाई टू पाई वन बाई फोर प्लस लॉग ऑफ डी बाई आर हेनरी पर मीटर. अगर हम लोग फर्दर अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमें क्या मिलेगा? एल ऑफ एन इक्वल्स टू टू इंटू टेन टू पावर माइनस सेवन इंटू लॉग ऑफ डी बाई आर ऑफ डैश. और म्यू ऑफ नॉट का वैल्यू क्या है? फोर पाई इंटू टेन टू पावर माइनस सेवन. और इस टर्म से ये टर्म कैसा है? वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द प्रीवियस स्लाइड्स. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग. तो मैंने ऑलरेडी बताया अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग मतलब जो थ्री फेस कंडक्टर है ए बी और सी, इसके बीच ए और बी और बी और सी और ए और सी का दूरी सेम नहीं हो. मतलब डी वन शुड बी नॉट इक्वल्स टू डी टू इज नॉट इक्वल्स टू डी थ्री. सो अनइक्वल कंडक्टर स्पेसिंग. अनइक्वल कंडक्टर स्पेसिंग अगर होगा तो फ्लक्स लिंकेज एंड द इंडक्टेंस ऑफ द ईच फेस विल नॉट बी सेम. ऑब्वियसली इंडक्टेंस हमारा सेम नहीं होगा और फ्लक्स लिंकेज भी सेम नहीं होगा इन द ईच फेसेस. सो तो क्या होगा इसके कारण? इंडक्टेंस अगर किसी भी कंडक्टर में अगर सेम नहीं होगा
ऑब्वियसली द वोल्टेज ड्रॉप विल बी अनइक्वल, मतलब हर एक फेज का वोल्टेज ड्रॉप क्या होगा, डिफरेंट होगा. सो हम लोग का, अगर हम लोग का जो रिसीविंग एंड में जो वोल्टेज मिलेगा, जो सेंडिंग, सपोज दिस इज अ ट्रांसमिशन लाइन, दिस इज अ सेंडिंग एंड वोल्टेज, दिस इज अ रिसीविंग एंड वोल्टेज. तो हम लोग का जो रिसीविंग एंड में जो वोल्टेज मिलेगा हर एक फेज में, दैट विल बी नॉट सेम इन ऑल दी फेजेस, वो हर एक फेज में सेम नहीं होगा. तो दिस, टू ओवरकम दिस हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, दिस इज नॉट, मतलब ये तो हमारे लिए कंसिडरेशन ही नहीं है कि हमारे ट्रांसमिशन लाइन में हर एक का वोल्टेज, हर एक फेज का वोल्टेज डिफरेंट हो, दैट इज़ नॉट एक्सपेक्ट एक्सेप्टेबल. तो हमें क्या करना है, टू ओवरकम दिस व्हाट वी यूज़ ट्रांसपोजिशन ऑफ द कंडक्टर. तो ट्रांसपोजिशन ऑफ द कंडक्टर, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, लेट्स सी. तो हमने देखा कि अनसिमेट्रिकल कंडक्टर में क्या हो रहा था, अनइक्वल अनइक्वल वोल्टेज हो रहा था, क्योंकि हर एक कंडक्टर का इंडक्टेंस और फ्लक्स लिंकेज डिफरेंट हो रहा था, हर एक फेज का कंडक्टर का फ्लक्स लिंकेज और इंडक्टेंस डिफरेंट हो रहा था. सो इन ऑर्डर टू मेक द वोल्टेज ड्रॉप इक्वल इन ऑल द कंडक्टर, एंड वी जनरली इंटरचेंज द पोजिशन ऑफ द कंडक्टर ए रेगुलर इंटरवल अलॉन्ग द लाइन, सो दैट ईच कंडक्टर ऑक्यूपाई द ओरिजिनल पोजिशन ऑफ द एवरी अदर कंडक्टर ओवर द इक्वल डिस्टेंस. तो इसका ये क्या बताना चाह रहा है, जैसे कि हमारा जो कंडक्टर है, कंडक्टर ए, रेगुलर इंटरवल में क्या हो रहा है, एक पर्टिकुलर इंटरवल में क्या हो रहा है, हमारा जो कंडक्टर ए है, इट इज़ चेंजिंग इंटरचेंजिंग द पोजिशंस, मतलब कंडक्टर ए, कंडक्टर बी एंड कंडक्टर सी इज़ इंटरचेंजिंग द पोजिशन इन द रेगुलर इंटरवल. मीन्स यहाँ पे कंडक्टर ए का पोजिशन क्या है, पोजिशन वन है. तो इन दी सेकेंड वी कैन सी दैट कंडक्टर ए इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ, कंडक्टर ए इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर बी, एंड सिमिलरली कंडक्टर बी इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ, कंडक्टर बी इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर सी. सिमिलरली कंडक्टर सी इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर ई. सिमिलरली उसके आगे भी अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फिर से कंडक्टर ए इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर बी, उसके बाद फिर कंडक्टर बी इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर सी, एंड कंडक्टर ए इज़ टेकिंग द पोजिशन, सॉरी कंडक्टर सी इज़ टेकिंग द पोजिशन ऑफ कंडक्टर ए. तो उसके बाद फिर से हमारा यही वाला टर्म आगे आएगा. तो ट्रांसपोजिशन ऑफ द कंडक्टर हम लोग करते हैं ताकि हमारा जो वोल्टेज ड्रॉप है सब फेजेस में इक्वल रहे. इसके कारण क्या होगा, इंडक्टेंस भी क्या रहेगा, इंडक्टेंस विल बी इक्वलाइज, मतलब इंडक्टेंस इन दी ऑल दी फेजेस विल बी सेम. तो इन प्रैक्टिकल व्यू वी कैन सी दिस ओवर हेयर. तो ये यहाँ पे क्या हो रहा है, ट्रांसपोजिशन यहाँ पे हो रहा है और एक पर्टिकुलर पोजिशन यहाँ पे हो रहा है. सिमिलरली अगर हम लोग यहाँ पे देखें, प्रैक्टिकल व्यू ऑफ द ट्रांसपोजिशन देखें, तो ट्रांसपोजिशन कहाँ पे हो रही है, तो यहाँ पे कंडक्टर, वी कैन सी दैट कंडक्टर ए, ये है कंडक्टर ए, ये कंडक्टर बी और कंडक्टर सी जा रहा है, तो यहाँ पे ट्रांसपोजिशन हो रहा है. तो यहाँ पे क्या है, कंडक्टर ए ने किसका पोजिशन ले लिया, कंडक्टर सी का पोजिशन ले लिया, और कंडक्टर बी ने किसका पोजिशन ले लिया, सॉरी कंडक्टर बी ने किसका पोजीशन लिया, कंडक्टर ए का पोजीशन ले लिया, और कंडक्टर सी ने किसका पोजीशन लिया, कंडक्टर बी का पोजीशन ले लिया. सो ये जो एक्सचेंज होता है पोजीशन, एक्सचेंज ऑफ द पोजीशन इज नोन एज व्हाट, ट्रांसपोजिशन. द इफेक्ट ऑफ ट्रांसपोजिशन इज दैट ईच कंडक्टर हैज द सेम एवरेज एवरेज इंडक्टेंस. तो अगर हम लोग इसका पूरे का अगर एवरेज निकाले, एवरेज इंडक्टेंस निकाले, विल बी वी विल गेट दैट हर एक फेज का एवरेज इंडक्टेंस क्या आएगा, सेम आएगा. नाउ लेट अस एज्यूम दैट ईच ऑफ द थ्री सेक्शन इज 1 मीटर ऑफ लेंथ, ईच ऑफ द थ्री सेक्शन इज 1 मीटर ऑफ लेंथ. इन फर्दर वी हैव एज्यूम दैट इट इज़ अ बैलेंस कंडीशन, सो IA प्लस IB प्लस IC क्या होगा, इक्वल्स टू 0 होगा. बिकॉज इट इज़ अ बैलेंस कंडीशन, ये क्या एक बैलेंस कंडीशन है, तो हम लोग का जो करेंट, अगर हम लोग उसको ड्रॉ करें फेजर, तो क्या होगा, इट विल बी IA IA
it is IB and it is IC. Direction of the rotation will be this. So तो हर एक जो करंट है, हर एक फेस का करंट विल बी 120 डिग्री अपार्ट रहेगा. 120 डिग्री फ्रॉम हेयर टू हेयर इट विल बी 120 डिग्री एंड फ्रॉम हेयर टू हेयर इट विल बी 120 डिग्री. सो यहाँ पे क्या है, लेट द लाइन करंट भी आई है. तो ये हम लोग ने क्या है, कम्प्लेक्स फॉर्म में लिखा हुआ है. तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सो हेयर IA, IA is equals to क्या है, I into cos. अब देखो IA का जो वैल्यू है, IA का जो वैल्यू है, अब हम लोग अगर यहाँ पे देखें इस फेजर में, तो IA का वैल्यू कहाँ से, फ्रॉम हेयर टू हेयर इट इज़ व्हाट, 360 डिग्री. तो हम लोग यहाँ पे cos 360 डिग्री प्लस जे साइन 360 डिग्री. तो कॉस 360 डिग्री कितना होगा, 1 होगा, प्लस साइन 360 डिग्री कितना होगा, 0 होगा. सिमिलरली आई बी क्या होगा, आई बी इक्वल्स टू आई इंटू, अब यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना है अपना, इट इज़ 120 प्लस 120 दैट इज 240 डिग्री. सो आई बी इक्वल्स टू आई इंटू कॉस 240 डिग्री प्लस जे साइन 240 डिग्री. सिमिलरली अगर IC निकालेंगे तो IC का कितना होगा, IC इक्वल्स टू क्या होगा, I इंटू, अब यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना है, 120 डिग्री. सो इट विल बी cos 120 डिग्री प्लस j साइन 120 डिग्री. होप यू हैव अंडरस्टैंड. अब क्या करेंगे, एज वी हैव प्रूव्ड द टोटल फ्लक्स पर मीटर लेंथ ऑफ द कंडक्टर A, हम लोग ने ऑलरेडी निकाला हुआ है. अगर हम लोग प्रीवियस स्लाइड में जाएं, ये हम लोग ने ऑलरेडी ये वाला वैल्यू निकाला, ये वाला फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे. तो टोटल फ्लक्स लिंकेज पर मीटर लेंथ टू द कंडक्टर ए कैसे देंगे, म्यू नॉट बाई टू पाई, म्यू नॉट बाई टू पाई इंटू वन बाई फोर माइनस लॉग ई आर इंटू आई ए माइनस आई बी लॉग ई डी थ्री माइनस आई सी लॉग ई डी टू. तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ आई ए ओवर हेयर एंड सिमिलरली आई बी ओवर हेयर एंड आई सी ओवर हेयर. आफ्टर सब्स्टिट्यूटिंग जस्ट वी हैव टू सॉल्व, देन आफ्टर सॉल्विंग दिस, आफ्टर सब्स्टिट्यूटिंग वी विल गेट दिस वैल्यू. सिमिलरली फर्दर अगर हम लोग अगर आगे सॉल्व करें तो हम लोग को क्या मिलेगा, दिस वैल्यू मिलेगा. और यहाँ पर हम लोग को क्या करना है, हम लोग ने यहाँ पे क्या किया है, 0.5i और 0.5i यहाँ पे कॉमन है, तो हम लोग ने इसको कॉमन लिया है. और यहाँ पे क्या है, लॉग ई डी थ्री प्लस लॉग ई डी टू प्लस, और इमेजिनरी पार्ट को अलग कर दिया. इमेजिनरी पार्ट में क्या है, दिस एंड दिस कॉमन लिया हम लोग ने. और उसके बाद हम लोग का क्या बचा, लॉग ई डी थ्री माइनस लॉग ई डी टू. अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, लॉग लॉग ए प्लस बी क्या होता है, लॉग ए इंटू बी. तो लॉग इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इस टर्म को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, वी कैन राइट इट एज 0.5 i इंटू लॉग लॉग डी थ्री डी टू, ये लिख सकते हैं. तो फर्दर अगर हम लोग इसको इसको और हाफ 0.5 को मैं फर्दर क्या लिख सकता हूँ, 1/2 लॉग डी थ्री डी टू.
टू, दैट इम्प्लाइज इट इज़ इक्वल्स टू, इसको हम लोग फर्दर क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ डी थ्री डी डी टू ब्रैकेट क्लोज वन बाई टू, मतलब यहाँ पे हम लोग स्क्वायर रूट लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या आया, स्क्वायर रूट। सिमिलरली अब लॉग ऑफ ए माइनस बी क्या होता है, ए बाई बी, सो यहाँ पे लॉग ऑफ डी थ्री बाई दिस आया। अगर हम लोग फर्दर अगर सॉल्व करेंगे इसको तो हम लोग को मिलेगा क्या, दिस वैल्यू मिलेगा जिस इज म्यू नॉट बाई टू पाई इंटू वन बाई फोर आई प्लस आई लॉग ई रूट ओवर डी टू डी थ्री बाई आर प्लस जे इमेजनरी पार्ट 0.866 आई लॉग ई डी थ्री बाई डी टू, और आई हम लोग ने यहाँ पे क्या क्या, आई कॉमन ले लिया। नाउ इंडक्टेंस ऑफ द कंडक्टर ए क्या होगा, तो हम लोग को मैथमेटिकली हम लोग को पता है इंडक्टेंस ऑफ द कंडक्टर ए इज गिवन बाई जाई ए बाई आई ए, जाई ए बाई आई ए। तो हम लोग ने बस ये वाला वैल्यू यहाँ पे पुट किया, ये वाला वैल्यू यहाँ पे पुट किया, तो हम लोग को क्या मिला, म्यू नॉट बाई टू पाई वन बाई फोर प्लस लॉग ई इंटू लॉग बेस ई रूट ओवर डी टू डी थ्री बाई आर प्लस जे 0.866 लॉग बेस ई डी थ्री बाई डी टू। फर्दर हम लोग ने क्या किया, म्यू नॉट का वैल्यू क्या होता है, म्यू नॉट का वैल्यू हमें पता है इट इज़ इक्वल्स टू 4 पाई इंटू 10^-7, ये हम लोग ने यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया तो ये वैल्यू आया हम लोग का, वी विल गेट दिस इक्वेशन। सिमिलरली व्हाट वी हैव डन इज दैट, तो फर्दर हम लोग ने अगर इसको सॉल्व किया तो हम लोग को क्या मिला, दिस वैल्यू मिला। यहाँ पे हम लोग ने क्या किया है, यहाँ पे हम लोग का टू से हम लोग ने मल्टीप्लाई कर दिया इनर पार्ट को, सो वी हैव गेट दिस वैल्यू। सिमिलरली अगर हम लोग कैलकुलेट करें फॉर इंडक्टेंस फॉर द कंडक्टर बी एंड कंडक्टर सी, वी विल गेट दिस वैल्यूज। सो द इंडक्टेंस ऑफ द ईच लाइन, इंडक्टेंस ऑफ ईच लाइन क्या होगा, वी हैव टू टेक द एवरेज, सो एल ए प्लस एल बी प्लस एल सी डिवाइडेड बाई थ्री। सो अगर हम लोग इसको सॉल्व करें, सॉल्व करने के बाद हमें क्या मिलेगा, ये वाला वैल्यू मिलेगा, एंड फर्दर अगर सॉल्व करें हमें क्या मिलेगा, 0.5 प्लस 2 लॉग बेस ई रूट ओवर डी वन डी टू डी थ्री बाई आर इंटू 10^-7 हेनरी पर मीटर। होप आपको समझ आया होगा। तो अगर हम लोग ये इक्वेशन को गौर करें तो हम लोग ने जैसे ऑलरेडी हम लोग सिमेट्रिकल स्पेसिंग के लिए हम लोग ने निकाला था, सिमेट्रिकल स्पेसिंग के लिए निकाला था हम लोग ने, ये इंडक्टेंस का वैल्यू क्या आया था, ये आया था। अगर हम लोग म्यू नॉट का वैल्यू हम लोग ने यहाँ पे पुट किया जो कि है 4 पाई इंटू 10^-7, अगर हम लोग ने पुट किया तो हम लोग को क्या मिलेगा, तो हम लोग को मिलेगा कितना, हम लोग को मिलेगा 0.5 प्लस 2 लॉग एक्सपोनेंशियल डी बाई आर, ये मिलेगा जो कि, और यहां पे हम लोग को क्या मिला है, हम लोग को मिला है रूट ओवर दिस। अगर हम लोग का d इक्वल्स टू रूट ओवर क्यूब रूट ऑफ डी वन डी टू और डी थ्री अगर हो तो हम लोग का क्या, इंडक्टेंस ऑफ द अनसिमेट्रिकल विल बी इक्वल टू द इंडक्टेंस ऑफ द सिमेट्रिकल स्पेसिंग। और यहाँ पे d को क्या बोलते हैं, हम लोग d को बोलते हैं इक्विवेलेंट इक्विलेटरल स्पेसिंग फॉर अनसिमेट्रिकल ट्रांसपोज लाइन। Hope you have understood. Thank you so much. Have a nice day.